तो ट्रेन के सारे हॉर्न एक ही जैसे लगते हैं, लेकिन ट्रेन के 11 अलग अलग टाइप के हॉर्न्स होते हैं। जैसे अगर ड्राइवर ने सिर्फ एक बार छोटा सा हॉर्न बजाया तो इसका मतलब है कि ट्रेन यार्ड में जाने के लिए तैयार है। अगर ड्राइवर 2 बार छोटा हॉर्न बजा रहा है तो इसका मतलब वो गार्ड से ट्रेन चलाने के लिए सिग्नल मांग रहा है। और अगर ट्रेन चलाते वक्त अगर ड्राइवर 3 बार छोटे हॉर्न बजा रहा है तो इसका मतलब है कि गाड़ी अपना नियंत्रण खो चुकी है। गार्ड अपने डिब्बे में लगे वैक्यूम ब्रेक लगाए। तूने कुछ सुना क्या? नहीं भाई, वो रात का समय है ना, इसलिए हमारे भाई लोग हमें हेलो बोल रहे होंगे। ओके, और अगर 2 छोटे हॉर्न और एक लंबा हॉर्न दिया जा रहा है तो इसका मतलब है कि ट्रेन की किसी ने इमरजेंसी चैन खींच दी है, जिसे खींचने का तो मेरा बहुत ही मन होता है।